डीटीएच एंड टीवी इन्फो यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में एक राजस्थान का फेमस रेडियो राइफा, और ये दोनों ये फालना का है। ये देखो फालना लिखा हुआ है। ये फेमस रेडियो है। इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है इसको पूरी डिटेल लेंगे। आप हमारे साथ बने रहें और पूरा वीडियो देखें ताकि आपको पूरी इसका क्या प्रॉब्लम होता है क्या नहीं है। पहले जो सिस्टम आता था, पहले आईसीओ का ये एफएम भी साथ में है। पहले एफएम नहीं आता था, जो पहले रेडियो आता था वो एक अलग आता था। अब ताकि आपको कंप्लीट इसका पता लग पाएगा कि इसके अंदर क्या किस टाइप की रिपेयरिंग आती है। इस सेट को रिपेयर करने के लिए मेरे को सप्लाई की ज़रूरत रहेगी, तो मैं यहाँ पे सप्लाई लगा देता हूँ। एक प्लस पॉइंट है, तो एक यहाँ पे लगा दे। आप यहाँ भी लगा सकते हो और यहाँ पे भी लगा सकते हो। यहाँ पे लगा दूँ तो मैं 3 वोल्ट का ये लगा देता हूँ। एक बार चालू करके देखते हैं क्या कंडीशन है। ऑन नहीं है बिल्कुल ही। सप्लाई आई कि नहीं पहले वो चेक कर लेते हैं। सप्लाई 4.5 वोल्ट आ रही है और यहाँ पे बोर्ड के अंदर भी आ रही है। एक बार यहाँ से खोल देता हूँ, सप्लाई बंद कर देता हूँ पहले, और आपको यहाँ से खोलना पड़ेगा पूरा। रेडियो का काम पहले बहुत आता था, अभी बंद हो गया है। ठीक है, कोई जो लोग सुनते हैं उनका ये काम करता हूँ। मेरे एरिया के अंदर यहाँ पे कोई काम नहीं करता है, इसके लिए मेरे को ये करना ज़रूरी भी है कि जितने भी बुजुर्ग लोग हैं जो अपना टाइम पास के लिए ये रेडियो रखते हैं, चलिए एक बार पूरा खोल देते हैं इसको और इसको भी खोल देते हैं। चलिए ये साइड में रख देता हूँ एक बार और थोड़ा साफ कर लेता हूँ। और यहाँ पे नट लगा देता हूँ, नहीं तो ये इधर उधर गिर जाएगा। ठीक है, पहले हम लोग स्पीकर को देख लेते हैं कि स्पीकर चालू है कि नहीं है, फिर आगे हम लोग चेक करेंगे इसको। स्पीकर का एक वायर निकाल देता हूँ ताकि हमें स्पीकर को कि स्पीकर चालू है तो आगे का पता रहेगा। ज़्यादा टाइम बंद पड़ा रहा तो स्पीकर को ज़रूर चेक कर ले। इसको कंटिन्यूटी मोड पे रख देता हूँ। स्पीकर हमारा चालू है कि नहीं है। चालू है। यहाँ पे ग्राउंड के अंदर लगा हुआ था। देखिए, अब इसको सप्लाई देके एक बार चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम थी। आवाज़ तो आ रही है, हल्की सी आ रही है। इसका बैंड शायद इसको छेड़खानी की है किसी ने, जिसके कारण से ये इसका प्रॉब्लम बना है। तो देखते हैं, हमिंग आनी चाहिए। हमिंग आएगी तो आपका सेट चालू है। ये देखिए,
इसका वॉल्यूम भी ख़राब है, इसको चेंज करना पड़ेगा तभी काम बनेगा। इसके अंदर वॉल्यूम की प्रॉब्लम थी तो इसको मैंने डायरेक्ट लगा दिया। अभी हम ट्यूनिंग करेंगे तो पता लग पाएगा कि इसके अंदर और कोई प्रॉब्लम है। इस सेट के अंदर एक वॉल्यूम का प्रॉब्लम था, वो वॉल्यूम मैंने दूसरा लगा दिया है, चेक करने के लिए लगाया, फिर इसका वॉल्यूम अलग से लगा देंगे। ये अभी तक ट्यूनिंग हो रही है लेकिन साउंड नहीं आ रहा है, इसका मतलब हमारा कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। बैंड के अंदर भी हो सकता है और कोई दूसरा प्रॉब्लम भी हो सकता है, इसको देखेंगे तभी पता लगेगा आखिर में इसमें क्या प्रॉब्लम है। एक बार ट्यूनिंग करके चेक करेंगे कि और तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हो सकता है बैंड के अंदर प्रॉब्लम हो, कहीं दूसरा भी प्रॉब्लम हो सकता है, तो लेकिन एक बार आप जैसे जैसे काम करते जाओगे आपको पूरी डिटेल मिल पाएगी। अब जैसे काम करोगे वैसे आपको आगे पता लग पाएगा कि इसका बैंड फ्यूज ख़राब है या कोई दूसरा खराब है, बैंड के अंदर प्रॉब्लम है, कोई आईसी गई हुई है और फ्यूज के अंदर कोई प्रॉब्लम है, तो आपको जैसे काम करोगे वैसे आपको पता लग पाएगा। मेरे हिसाब से बैंड के अंदर कोई प्रॉब्लम ज़रूर है, तो इसको भी बाद में चेक करेंगे। एक बार ट्यूनिंग करते हैं, इसकी एंटीना को भी चेक करते हैं कि एंटीना प्रॉपर काम कर रहा है। एंटीना इसका प्रॉपर काम कर रहा है, जहाँ एंटीना पे ज़्यादा अगर एंटीना पे हाथ रखते हैं साउंड आती है तो वो मान के चलिए आप मीडियम वेज है। एक बार हम लोग ये इसका एंटीना है वो वर्क कर रहा है, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका बैंड और एक आईएफटी को चेक करेंगे तभी हमारा काम कंप्लीट हो जाएगा। आईएफटी के अंदर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक बार घुमा के चेक करते हैं। अगर स्टेशन कैसा करता है तो उसके बाद में हम चेक करेंगे, नहीं तो इसको देखना पड़ेगा आपको बैंड का, कि बैंड शायद वर्क ही नहीं कर रहा है। मैं उसको पेट्रोल से साफ भी किया है लेकिन अभी भी नहीं कर रहा है, नहीं तो और मैं पेट्रोल से साफ करके एक बार वापस काम में लूँगा। एक बार ट्यूनिंग करके एक पक्का हो जाता है कि हल्का सा भी अगर आपको साउंड मिलता है उस पॉइंट को पकड़िए, उसके बाद में उसके संबंधी क्या प्रॉब्लम है आप आराम से कर सकते हो। ये सिमटी लीजिए, आप टच करते रहिए बॉडी पे, आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी कि कहाँ पे क्या है। अब इसके अंदर बैंड फ्यूज लगा हुआ है, उसको मैं प्रेस करके रखता हूँ। अगर बैंड ख़राब है तो हल्का सा भी स्टेशन लग जाएगा, तो आप मान के चलिए बैंड का ही प्रॉब्लम है। बैंड ये देखिए प्रेस करके रखा, ये देखिए हल्की सी साउंड आ रही है, इसका मतलब बैंड के अंदर एक प्रॉब्लम है। हमारा सेट कंप्लीट है, बैंड का इशू है इसके अंदर, ज़्यादा कुछ है नहीं अभी। अब हमारे को सिर्फ बैंड को ही देखना है। एक बार यहाँ से कनेक्शन हटा देता हूँ और इसको रीशॉर्ट करेंगे, बैंड को, इसकी पिनों को रीशॉर्ट करेंगे, उसके बाद में वापस चालू करके देखेंगे, फिर इसकी डोरी लगा के। आप डोरी कैसे लगाई जाती है आप इसके लिए आप हमारे साथ बने रहें, ताकि इसके अंदर धागा कैसे लगाया जाता है वो आप इस प्रक्रिया को अब देखोगे। अब हमारे सामने ये कंप्लीट हो गया है कि इसका बैंड का प्रॉब्लम बना हुआ था। हो सकता है लूज है, क्योंकि ज़्यादा टाइम यूज़ करते हैं तो इसकी वजह से लूजिंग आ जाती हैं। तो एक बार पिनों को रीशॉर्ट कर दूंगा मैं। रेडियो की डोरी कैसे बांधते हैं इस प्रक्रिया को आप पूरा ध्यान से देखना, ताकि आपको पूरा नॉलेज मिल जाएगा कि रेडियो के अंदर जो धागा लगा हुआ था, ट्यूनिंग करने का जो स्टेशन यहाँ से ही चेंज होगा। एक साइड से ट्यूनिंग करोगे, आपकी यहाँ गैंग पे लगी बिल ऑटोमेटिकली ये इस डोरी के माध्यम से घूम जाएगी और अलग अलग स्टेशन आप सेट कर पाओगे। तो आप हमारे साथ बने रहे और पूरी प्रक्रिया ज़रूर देखें, ये महत्वपूर्ण है इस प्रक्रिया को समझने की। रेडियो का काम पहले बहुत होता था, इजी काम है, ऐसा कोई भारी काम नहीं है। मेरा ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसके लिए अलग से मैं इसका अगला वीडियो बनाऊंगा, उसमें सब ये डोरी कैसे बांधना है उसकी डिटेल दूंगा। इस टाइम धागा बांधने की प्रक्रिया बहुत लंबी है, अगले नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको धागा बांधने की प्रक्रिया समझा दूंगा। एक बार फिटिंग कर लेते हैं। हमारा सेट ऑन हो गया है, कंप्लीट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ फिटिंग करना है। आराम से आपको जैसे खोला था वैसे ही आपको फिट करना है, इजीली हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
साथ ही आप हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद है, जो आपने बहुमूल्य समय दिया और रेडियो के बारे में पूरी जानकारी ली। एक बार सही से फिटिंग कर लेता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसा नहीं है कि वीडियो देखने के बाद में आप ऐसे ही चले जाते हो, हमारी मेहनत होती है। चलिए, ये रेडियो कंप्लीट हो गया है। अब इसके अंदर सेल डालने के बाद में इसको चालू करके ऑन कर सकते हैं। इतने टाइम हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पुनः आपका खूब खूब आभार।